भाई अगर तुम चाह रहे हो कि हम गेम ही ना खेले तो वैसे ही बता दो ना, ये कतरा कतरा तड़पाने से तुम्हें भी क्या ही मिल रहा है। पहले लोग पीसी गेमिंग की तरफ आ रहे थे तो रैम और एसएसडी के प्राइस इतने ज्यादा बढ़ा दिए कि लोग ख्वाब में भी पीसी बनाने का ना सोचे। अब थक हार के गेम डेवलपर्स जब RDR2 और वेयरविंड्स मीट जैसी गेम्स फोन में देने लगे तो सैमसंग वाज लाइक हम अपनी फोन डिवीजन को ही रैम नहीं देंगे क्योंकि एआई सेंटर ज्यादा पैसे देते हैं। ये तो वही बात हो गई, बीइंग अ मिल्फ तुम्हारे खुद के बच्चों को मिलावट वाला दूध पीना पड़ रहा हो। और यहाँ तो मिलावट वाले ऑप्शंस भी लिमिटेड है। माइक्रॉन थी, उसने क्रूशल बनानी बंद कर दी। सैमसंग है, वो अपनी ही कंपनी को रैम नहीं दे रही तो तुम्हें क्या देगी। बची एसके हाइनिक्स, थोड़े दिन में उन्हें भी फोमो हिट हो जाएगा तो वो भी ऐसा ही कुछ हगास कर देंगे। 2026 में अगर दुनिया खत्म हो जाए ना तो ही सही है, क्योंकि अगर बच गई ना बहुत दिक्कत होने वाली है कसम से।